इंडिया के 3 ऐसी ट्रैक्टर्स के बारे में बताता हूँ जो ट्रैक्टर्स किसानों द्वारा सबसे ज्यादा पसंद की जाती है। और इनमें से लास्ट वाली ट्रैक्टर को तो किसान कितनी अच्छी तरीके से रखते हैं जैसे कि मानो वो उसका बेटा है। नंबर 3 पर है न्यू हॉलैंड 3630। इसमें आपको 2991 सीसी का डीजल इंजन मिलता है जो पावर जनरेट कर लेता है पूरे 55 HP की। मतलब की इसमें आप ओवरलोड चला सकते हो बिना कोई दिक्कत की। नंबर 2 पर है स्वराज 855। इसमें आपको 3 सिलेंडर 3478 सीसी का पावरफुल डीजल इंजन मिलता है जो पावर जनरेट करता है पूरे 55 HP की। और ये ट्रैक्टर हेल्प करता है किसी भी बड़े से बड़ी ऑफरोडिंग ट्रक को पार करने में। नंबर 1 पर है जॉन डीरे 5050D। यही वो ट्रैक्टर है जिसको हमारे किसान भाई अपने बेटा जैसा मानते हैं, क्योंकि ये ट्रैक्टर हमारे किसान भाइयों को पावर के मामले में आज तक कभी भी निराश नहीं किया है।